बहुत अच्छे भगवान। और तुम्हारे दर्शन करने के लिए मैं चला आया। लेकिन एक बात बताओ भोजराज कंस, हाँ बोलो। जब भी मैं तुम्हारे द्वारे पर आया करता था, तुम्हारा चेहरा हर वक्त फूलों की तरह खिला हुआ दिखाई देता था। अच्छा, लेकिन आज क्या कारण है जो तुम्हारे चेहरे पर ये उदासी के चिन्ह प्रतीक मुझे दिखाई दे रहे हैं? क्या बताएं ऋषिराज, देवताओं ने पहले आकाशवाणी की थी कि देवकी के गर्भ से 8वां पुत्र पैदा होगा, वो मुझे मारेगा। मैंने द्रौपदी के 6 पुत्रों को मार दिया, 7वां बिगड़ गया। और 8वें में लड़की पैदा हुई, मैंने उसे भी मार दिया। लेकिन मेरा काल आज तक बना ही रहा। गोकुल में सुना है नंद बाबा के यहाँ जो छोरा है वही मेरा काल है। मैंने बहुत अपने सेनापति और राक्षस भेजे, लेकिन आज तक किसी ने ये नहीं बताया कि वो गोरा है कि काला है कि पीला है, मोटा है कि पतला है। बस यही मेरी चिंता का कारण है। बस हाँ ऋषिराज, मान गए कंसराज आज हम तुम्हें। क्या मतलब? हम तो आपको ये समझते थे कि आप बहुत विद्वान हो, लेकिन आप तो बहुत बड़े मूर्ख हो। मतलब एक छोटे से बालक के भय में आपका चेहरा ये मुर्दा की तरह दिखाई दे रहा है। ऋषिराज, उन छोटे बालकों ने मेरे ऐसे ऐसे वीरों को पछाड़ा है जो कभी किसी से हारे नहीं थे। तो मैं कैसे छोटा मान लूं? समझ में नहीं आता है वो छोटे हैं कि बड़े हैं, मोटे हैं कि पतले हैं, कुछ समझ में नहीं आता है। और ये हाय विकास कुमार की पद पे कमाई भैया ने गई थी जुबान। और विकास यादव सभा में कथा सुनोते और पंकज
ये पंकज, विकास, अनुज, विकास यादव, पंकज साग, अनुज यादव, ये 50-50 रुपए सम्मान करते हैं। और 50 रुपए राम नारायण साग जो हमें 50-50 रुपए सम्मान करते हैं। भगवान से आशा करते हैं भक्तों के आंगन में कभी किसी बात की कमी ना आए, हमेशा फूलों की तरह बरसात होती रहे, यही आशा है, यही आकांक्षा है। भंडारे में दानदाताओं के कुछ पैसे आए हैं, वो इस तरह हैं। 100 रुपए